भाई मैं तो चिकन के बारे में भी सोचता हूँ कुछ। क्या? वो लोग नहीं देखे तुमने जो बोलते हैं कि यार मैं चिकन नहीं खाता, मुझे बड़ा बुरा लगता है चिकन के लिए। मैं तो खाता हूँ क्योंकि मुझे बहुत बुरा लगता है चिकन के लिए। कभी देखा है चिकन की जिंदगी कैसी, पिंजरे में बंद, कोई जगह नहीं जाने की, मरा पड़ा है, कभी बाइकों पे लटका है, कभी ट्रकों में धड़क धड़क जा रहा है। भाई कभी तुम एक चिकन की आंखों में आंखें डाल के देखना भाई, वो बात करता है भाई, बोलता है मारो भाई, खत्म करो, लेकिन पीस लो भाई, मेरा निकालो इस जिंदगी से भाई। मैं तो कई बार चिकन शॉप जाता हूँ, बोलता हूँ चिकन काटना में आया, फिर मैं आता ही नहीं।